अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ तो हमारे मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ हैं। और देखो बच्चों, यहाँ तो व्हील भी है। अरे अरे, ये देखो बच्चों, हमारे मिनी ट्रैक्टर के व्हील और ट्रॉलियाँ तो यहाँ पर है। बच्चों, हमारे ट्रैक्टर कहाँ गए? चलो चलो बच्चों, हम देखते हैं। अरे अरे, ये देखो बच्चों, हमारी ट्रैक्टर गाड़ियाँ तो इस कीचड़ वाले खड्डे में गिरी हुई है। देखो देखो बच्चों, हम ट्रैक्टर गाड़ियों को इस कीचड़ वाले खड्डे से बाहर निकालकर अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। और बच्चों, यहाँ पर बहुत बड़ा तालाब है। उस तालाब वाले पानी से हमारी सारी ट्रैक्टर गाड़ियों को वॉश कर लेते हैं। चलो बच्चों, हम ट्रैक्टर गाड़ियों को इस खड्डे से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो हमारा HMT ट्रैक्टर है। चलो बच्चों, हम HMT ट्रैक्टर को अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो हमारा स्वराज ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, स्वराज ट्रैक्टर पर तो मिट्टी लगने से स्वराज ट्रैक्टर कितना गंदा हो गया। चलो बच्चों, हम स्वराज ट्रैक्टर को भी अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये तो हमारा फार्म ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, हमारा फार्म ट्रैक्टर तो कितना गंदा हो गया। चलो बच्चों, हम फार्म ट्रैक्टर को भी अपनी टोकरी में डालते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये तो हमारा फोर्ड ट्रैक्टर है। चलो बच्चों, हम फोर्ड ट्रैक्टर को भी अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। अरे अरे, ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो हमारा मिनी HMT ट्रैक्टर और सोनालिका ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, हमारे दोनों मिनी ट्रैक्टर तो बुरी तरह से इस कीचड़ में धंसे हुए हैं। चलो बच्चों, हम दोनों मिनी ट्रैक्टर को इस कीचड़ से बाहर निकालकर अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। चलो बच्चों, अब हम इस टोकरी को उठाकर उस तालाब के पास लेकर चलते हैं। बच्चों, सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को उस तालाब के पानी से साफ कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हम टोकरी को तालाब के पास ले आए हैं। चलो बच्चों, अब जल्दी जल्दी से हम सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को पानी से वॉश कर लेते हैं। चलो बच्चों, हम सबसे पहले फोर्ड ट्रैक्टर को पानी से वॉश करते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा फोर्ड ट्रैक्टर तो कितना साफ हो गया। चलो बच्चों, हम फोर्ड ट्रैक्टर को यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों, अब हम आगे ट्रैक्टर गाड़ियों को पानी से वॉश करते हैं। चलो बच्चों, अब हम स्वराज ट्रैक्टर को पानी से साफ कर देते हैं। चलो बच्चों, हम ट्रैक्टर गाड़ी को तालाब में डुबो देते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा स्वराज ट्रैक्टर तो कितना साफ हो गया। देखो बच्चों, हमारा स्वराज ट्रैक्टर तो बहुत सुंदर लग रहा है। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे सोनालिका ट्रैक्टर को पानी से साफ कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो सोनालिका ट्रैक्टर को पानी से साफ कर लिया। चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। चलो बच्चों, अब हम अपने फार्म ट्रैक्टर को पानी से वॉश कर लेते हैं। जाओ फार्म ट्रैक्टर, तुम तालाब में जाओ और पानी से साफ होकर बाहर आओ। ये देखो बच्चों, फार्म ट्रैक्टर तो पानी से साफ होकर बाहर आ गया। चलो बच्चों, हम फार्म ट्रैक्टर को सोनालिका ट्रैक्टर के साथ खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। चलो बच्चों, अब हम HMT ट्रैक्टर को पानी से साफ कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो HMT ट्रैक्टर की मिट्टी को हटा दिया। चलो बच्चों, अब हम HMT ट्रैक्टर को यहाँ पे खड़ा कर देते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम मिनी HMT ट्रैक्टर की मिट्टी को साफ करते हैं। ये देखो बच्चों, हमारा मिनी HMT ट्रैक्टर भी साफ हो गया। देखो देखो बच्चों, हमने तो सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को इस तालाब के पानी से साफ कर लिया।
चलो चलो बच्चों, अब हम इन सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को इनके व्हील और ट्रॉलियों के पास लेकर चलते हैं। ये देखो बच्चों, हम तो सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को इनके व्हील और ट्रॉलियों के पास ले आए। चलो बच्चों, अब जल्दी जल्दी से सभी ट्रैक्टर गाड़ियों में इनके व्हील और ट्रॉलियों को फिट कर देते हैं। चलो बच्चों, सबसे पहले हम तीनों ट्रैक्टर गाड़ी के व्हील फिट करते हैं। वन, टू, थ्री। ये देखो बच्चों, हमने तो तीनों मिनी ट्रैक्टर के व्हील फिट कर दिए। चलो चलो बच्चों, अब हम इन तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों के व्हील अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो ट्रैक्टर गाड़ियों के व्हील फिट कर दिए। चलो चलो बच्चों, अब हम इन तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों की ट्रॉलियों को अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों की ट्रॉलियों को अटैच कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम इन सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को लेकर घर चलते हैं। चलो बच्चों, बाय बाय।